But we discussed yesterday, we discussed about carbon compounds, we were discussing in which we discussed about the cyclic hydrocarbon. Cyclic hydrocarbons, that is the, you can say, saturated and unsaturated, or unsaturated hydrocarbon I told you yesterday, that is the benzene. Okay, that is benzene. So unsaturated hydrocarbons, hai na, these are also called aromatic compounds. Inko aromatic compounds bhi kehte hain. Unsaturated hydrocarbons are called the aromatic compounds. Jisme kalam ne banaya tha C6H6, that is benzene. Ab hum karenge inki naming of hydrocarbon. Hum naming mein na do tarah se. Jaise already I told you naming of hydrocarbon. Naming of hydrocarbon name we will take like as we discussed, that is the serial order name we will take the mid-ith propyl pent, hai na? So yahan pe naming of hydrocarbon we are having the two types. One is the common name and other is the IUPAC name. IUPAC name. Okay. What is the meaning of this international Union of Pure and Applied Chemistry. Pure and Applied Chemistry. What is the meaning of this IUP nomenclature ka matlab kya? Okay, as all of you are familiar that in our India language, we used to say onions ko hum pyaaj bolte hain. In Mumbai side, they use the kantha, hai na? Other, matlab agar hum alag alag states ya jagah dekhe to they are using the different words for one particular thing, hai na? Or you can say like, so actually me, what is IUPAC name? That is the international. Jo ek hi use hoga when the scientists will sit together and they want to discuss about the things, they will use this thing. International Union of Pure and Applied Chemistry, that is the IUPAC name, right? The first step, okay? Number of carbon atom in a hydro or jo carbons hai, is indicated by using the terms jo main aapko bata chuki hu, mid, ith, prop, but, pent, hex, hepta, octa, non ya neo bolte hai, and deca. ठीक है, दीज आर द सीरियल नंबर्स लाइक 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. सो अकॉर्डिंग टू दिस वी विल नेम ऑल दीज कंपाउंड बाय यूजिंग दिस. द सेकंड स्टेप इन दिस केस, फर्स्ट हम देखेंगे हाउ मेनी कार्बन एटम्स आर यूज्ड. सेकंड थिंग हम देखेंगे कार्बन एंड कार्बन के बीच में बॉन्ड कौन सा है. फर्स्ट वी विल फोकस ऑन द सीरीज लाइक नंबर देखेंगे how many carbon atoms are present and then we will see the bonding between them. Then we will name that one. Suppose agar main ye bol rahi hu C, isme number of carbon atom kitne hai, 1. theek hai, 1 indicates the mith. So hamare paas word lag jayega mith. theek hai, bond kaun sa hai, single. So single bond indicates A. theek hai, in the same way when we are taking like this. ठीक है, तो व्हाट वी विल सी नंबर ऑफ कार्बन एटम, हाउ मेनी कार्बन एटम्स आर देयर, 2, एंड हाउ मेनी मतलब बॉन्ड इज प्रेजेंट, डबल, 2 से हो गया इथ और डबल से हो गया इन, इथीन, राइट. अब इनके दिस इज तो सिंपल थिंग आई एम टेलिंग कि वी विल नेमिंग ऑल दीज कंपाउंड्स अकॉर्डिंग टू दिस, बट आई टोल्ड यू देयर आर द टू वेज टू इंडिकेट, वन इज द IUPAC नेम एंड सेकेंड इज द कॉमन नेम. ठीक है, पहले हम इनके कुछ हाइड्रोकार्बन्स के कॉमन नेम और IUPAC नेम देखो. पहले सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन ले लो, व्हाट इज द कॉमन नेम ऑफ दिस कंपाउंड एंड IUPAC नेम ऑफ दिस कंपाउंड. कॉमन नेम इसका क्या है, मिथेन ही है, और IUPAC नेम भी मिथेन ही है. ठीक है, इनके दोनों नेम सेम है, इसको मिथेन ही बोलेंगे हम,
IUPAC भी एंड कॉमन भी. उसी तरह से इथेन, दिस इज ऑल्सो इथेन एंड द IUPAC नेम इज टू कार्बन इंडिकेट्स इथ एंड सिंगल बॉन्ड एन इथेन. इसके भी दोनों नेम सेम है. देन नाउ एक तो ये हमारा हो गया स्ट्रक्चरल. इसको कंडेंस्ड फार्मूला में भी लिख सकती हूं मैं, CH3, दिस इज द कंडेंस्ड फार्मूला. इन द कंडेंस्ड फॉर्म आई कैन ऑल्सो राइट लाइक दिस. मैं बता चुकी हूं ऑलरेडी, ठीक है. प्रोपेन तक ये सेम रहेंगे, ठीक है. प्रोपेन तक वी विल से द कॉमन नेम इज प्रोपेन, IUPAC नेम इज प्रोपेन. बट इन केस ऑफ द ब्यूटेन जब वो 3 से ज्यादा हो जाते हैं देन कॉमन नेम जो है और IUPAC नेम में फर्क आ जाएगा लिटिल बिट. IUPAC नेम तो यू कैन सी हाउ मेनी कार्बन एटम्स आर देयर, 4. तो यू विल राइट ब्यूट एंड बॉन्ड इज सिंगल ब्यूटेन, ठीक है. बट द कॉमन नेम इज नॉर्मल ब्यूटेन, मतलब जो सीधी स्ट्रेट चेन है दैट इज द नॉर्मल ब्यूटेन. 3 से ज्यादा वाले जब करते हैं तब हम चेंज कर देते हैं कॉमन नेम में, एन वर्ड यूज करते हैं. नॉर्मल ब्यूटेन, नॉर्मल पेंटेन, एन पेंटेन, एन ब्यूटेन वी विल यूज जब वो 3 से ज्यादा हो जाएंगे. इज इट क्लियर, ठीक है. इसके बाद पॉइंट्स लिख लो बिकॉज इन योर एनसीईआरटी नोमेनक्लेचर के पॉइंट्स गिवन है. और पिछली बार क्वेश्चन आया हुआ था ये कि राइट डाउन द मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स और द पॉइंट्स या विच पॉइंट्स वी विल कीप इन आवर माइंड व्हेन वी नेमिंग द कंपाउंड. सो राइट डाउन नोमेनक्लेचर, IUPAC नोमेनक्लेचर फॉर ब्रांच्ड चेन. Branched chain, IUPAC nomenclature for branched chain, hydrocarbon, saturated hydrocarbon. इसके points लिख लो बेटा please. Write down the points. Write down the number 1 point. पहला point लिख लो. Write down longest chain of carbon atom. Longest chain in a carbon longest chain of carbon atom in a compound is named first. मैं इनके मीनिंग सभी के बताती हूँ, राइट. यानी कि हम लॉन्गेस्ट चेन देखेंगे जहां पे कार्बन एटम की लंबी चेन बन रही है, वी विल से दैट नेम, ठीक है. सेकेंड पॉइंट लिखो, एल्काइल ग्रुप प्रेजेंट एज साइड चेन. Alkyl group present as, ये सिर्फ लिख लो पहले, alkyl group present at side chain are considered as substituents. Like जैसे कल आपने करा था ना, मैंने बताया था मिथाइल CH3 then ethyl C2H5, these will be considered as substituents, theek hai. Third point likho, the carbon atom of the longest carbon chain
of the carbon atom of the longest carbon chain carbon atom of the longest carbon chain are numbered in such a way इनकी नंबरिंग हम कैसे करते हैं आर नंबर्ड इन सच अ वे दैट द एल्काइल ग्रुप जो एल्काइल ग्रुप है दे पोजीशन फर्स्ट जो नंबर इन सच अ वे एल्काइल ग्रुप गेट द लोएस्ट पॉसिबल नंबर इन सच अ वे लोएस्ट नंबर ठीक है लास्ट पॉइंट लिखो IUPAC नेम ऑफ कंपाउंड इज ऑब्टेन्ड बाय राइटिंग द IUPAC नेम इज ऑब्टेन्ड बाय राइटिंग द Writing the position by writing the position and name of alkyl group. Position writing the position and Right done. देखो एज आई टोल्ड मिथेन इथेन वाले मैंने बताए अब मैं बता रही हूं अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की नेमिंग अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन लाइक दिस ठीक है वट इज इट्स कॉमन नेम एंड IUPAC नेम इसका IUPAC नेम तो इजिली बता दोगे नंबर ऑफ कार्बन टू दैट इज इथ ठीक है बॉन्ड डबल इन ये IUPAC नेम यू कैन इजिली गिव बट व्हाट इज इट्स कॉमन नेम इज ये आपको याद रखने हैं इथाइलीन ये याद रखने हैं आपको इथाइलीन ठीक है इसी तरह से इससे ज्यादा वाले में चले जाओ दो और ले लो मतलब सी सी ठीक है अब इसका नाम क्या है नंबर ऑफ कार्बन कितने हो गए तीन तीन से क्या है प्रोप बॉन्ड कौन सा है डबल प्रोपीन ये तो इसका हो गया कॉमन नेम IUPAC नेम व्हाट इज इट मैम हमें 10 तक सारे याद रखने पड़ेंगे नहीं 5 और 6 तक अब इसका कॉमन नेम क्या है प्रोपाइलीन ये आपको याद रखने प्रोपाइलीन ठीक है अब उसी तरह से ट्रिपल बॉन्ड को देखो व्हाट इट्स कॉमन नेम और IUPAC नेम इसका क्या है IUPAC नेम तो आप इजीली बता दोगे मुझे कितने कार्बन है दो इथ बॉन्ड ट्रिपल तो इसका नाम हो गया इथाइलीन इसका नाम हो गया सॉरी इथाइन इसका नाम हो गया इथाइन व्हाट इज इट्स कॉमन नेम इसका कॉमन नेम है एसिटाइलीन एसिटाइल ये याद रखने जो मैं बता रही हूं एसिटाइलीन अब इसके अगले वाले पे आओ जो मैं समझाना चाह रही थी ट्रिपल बॉन्ड वाला ही मैं एक और एग्जांपल ले रही हूं लेकिन कार्बन तीन ले रही हूं ठीक है अब इसका नाम क्या है इसका IUPAC नेम क्या है IUPAC
प्रोपाइन, ठीक है। अब इसका बहुत ध्यान से प्लीज यहां पे एक बार देख लो, फिर मैं बस कर दूंगी। प्रोपाइन, नाउ इट्स कॉमन नेम। अब मेरे को ध्यान से देखना, ये जो चीज है ये क्या शो कर रही है, क्या शो कर रही है? एसिटाइलीन। एसिटाइलीन मींस कार्बन को काउंट करा, दो कार्बन अगर हमारे पास है वो मेरे को बताते हैं कि वो एसिटाइलीन है, ट्रिपल बॉन्ड है और दो कार्बन है एसिटाइलीन। अब ये इसको मैं कंडेंस्ड फॉर्म में लिखूं तो ये बन गया, ये बन गया, ठीक है। दिस इज व्हाट मिथाइल, दिस इज व्हाट मिथाइल। तो इसका नाम क्या हो गया, इसको मैंने एज अ फंक्शनल ग्रुप ले लिया, मिथाइल एसिटाइलीन। इसका कॉमन नेम हो गया मिथाइल एसिटाइलीन। समझ आई कि नहीं आई? कन्फ्यूज कर यार। हाँ बोलो, क्या कह मैम? ऊपर वाले में जैसे जो एक हाइड्रोजन था वो नीचे तो है नहीं, तो फिर हम उसे एसिटाइलीन कैसे ले सकते? मैंने क्या बोला था जसलीन, कि वी विल नॉट रन आफ्टर द हाइड्रोजन, वी विल